टोनी चिड़िया की जिंदगी आसान नहीं थी। पतली सी भूरे पंखों वाली टोनी एक टूटी सी डाल पर अपने दो बच्चों टोनू और गुड़िया के साथ रहती थी। उसका घोंसला कई बार तूफानों में उजड़ चुका था, लेकिन वो हार मानने वालों में नहीं थी। हर सुबह वो दूर दूर तक दाना चुगने जाती थी और हर रात थकी हारी लौटती थी ताकि बच्चों को खिला सके। गोरी कौवी, जो एक सफेद पंखों वाली मोटी और घमंडी कौवी थी। उसका पति कालू कौवा पूरे जंगल में आलसी और झूठ बोलने वाला कौवा माना जाता था। गोरी कौवी को टोनी की सादगी और मेहनत से जलन होती थी। ये टोनी रोज उड़ती फिरती है, सबका ध्यान खींचती है, कुछ करना पड़ेगा। गोरी ने अपने पति कालू से कहा। करेंगे कुछ ऐसा कि ये टोनी उड़ना ही भूल जाए। कालू ने अपनी चालबाज आंखें मटकाईं। एक सुबह मिट्ठू तोता, जो टोनी का पुराना दोस्त था, दाना चुनते हुए टोनी से मिला। टोनी, सुनो, गोरी और कालू कुछ गड़बड़ कर रहे हैं। उन्होंने तुम्हारे घोंसले के नीचे कांटे बिछा दिए हैं और सुना है जंगल सभा में तुम्हें चोरी के इल्जाम में फंसाने की योजना बना रहे हैं। मिट्ठू, तुमने मेरे बच्चों की जान बचा ली। अब मुझे और भी सतर्क रहना होगा। एक दिन जंगल की बड़ी सभा बुलाई गई। कबूतर काका, जो जंगल के बुजुर्ग और न्यायप्रिय पक्षी माने जाते थे, सभा की अध्यक्षता कर रहे थे। गोरी कौवी ने सबके सामने खड़े होकर कहा, टोनी चिड़िया ने मेरा दाना चुराया है। मेरे बेटे गोलू ने उसे रंगे हाथों देखा है। टोनी स्तब्ध थी। गोलू ने भी झूठ बोल दिया। मैंने कभी किसी का कुछ नहीं चुराया, पर मैं जानती हूँ झूठ की उम्र छोटी होती है। सभा चुप थी, लेकिन गोरी की चाल फिलहाल काम कर गई। टोनी को कुछ दिनों के लिए जंगल की प्रमुख दाना जगहों से दूर कर दिया गया। अब टोनी को दूर दराज उड़कर दाना लाना पड़ता था। उसका शरीर कमजोर हो रहा था। गुड़िया बोली, माँ, क्या हम बुरे हैं? टोनी की आंखें भर आईं। नहीं बेटा, तुम सूरज की किरण हो। बुरे वो होते हैं जो दूसरों की मेहनत से जलते हैं। मीनू मौसी, जो पेड़ों की फुनगियों में रहती थी, टोनी की हालत देखकर चुप न रह सकी। वो रात के अंधेरे में टोनी के पास आई और फुसफुसाकर बोली, मैंने देखा है गोरी कौवी और कालू कौवा मिलकर जंगल का दाना छिपा रहे हैं। वो दूसरों पर इल्जाम लगाते हैं, पर खुद ही चोर हैं। टोनी को उम्मीद की एक किरण दिखी। टोनी ने मिट्ठू, मीनू और कबूतर काका को लेकर एक योजना बनाई। एक रात मीनू मौसी ने दिखावा किया कि उसने बहुत सारा मीठा दाना पाया है और वो जोर जोर से पेड़ से चिल्लाने लगी। गोरी और कालू ने सुनते ही सोचा, चलो चुपके से चुरा लाते हैं। जैसे ही वो चोरी करने पहुंचे, मिट्ठू और कबूतर काका ने उन्हें रंगे हाथों पकड़ लिया। कबूतर काका ने सब जंगलवासियों को बुला लिया। अब सच सबके सामने था। गोलू को भी डर लगा और उसने स्वीकार कर लिया कि उसकी माँ ने उसे झूठ बोलने को कहा था। टोनी की सच्चाई साबित हुई। जंगल की सभा फिर बुलाई गई। कबूतर काका बोले, टोनी चिड़िया हम सब के लिए मिसाल है, मेहनती, सच्ची और बहादुर। हम सब उसकी मांग करते हैं कि वो जंगल की दाना व्यवस्था का नेतृत्व करे। टोनी का घोंसला अब जंगल की सबसे ऊंची डाल पर था। मिट्ठू, मीनू, कबूतर काका और कई पक्षी उसकी मदद कर रहे थे। टोनी के बच्चे अब हर दिन चहचहाते रहते, भूख से नहीं बल्कि खुशी से।